दोस्तों, अक्सर हमें खाना खाने के बाद या किसी कारण से थोड़ी देर के लिए हिचकी आ जाती है। पर दोस्तों, क्या आपको पता है चार्ल्स ऑसबॉर्न को 1922 से 5 जून 1990 तक लगभग 68 वर्षों से लगातार हिचकी आ रही थी। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स के अनुसार यह अब तक दर्ज की गई हिचकी का सबसे लंबा मुकाबला है। उन्हें एक मिनट में 20 बार हिचकी आती थी और पूरे जीवन में 420 मिलियन बार हिचकी आई। दोस्तों, मुझे और भी ऐसे वीडियो बनाने में आपका समर्थन चाहिए। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।